Hello, my dear students. I, Aditi, welcome you to Talking Textbooks, Leaving No Child Behind. At back of me, you can see the awesome team which is here to give you, to guide you, quota level education. So children, these teachers have given knowledge to many, many kids, many children for many years, and they have a lot of knowledge as well as experience. So now we all are here for you to impart that knowledge, to share that all knowledge for you all, of course, on YouTube. And so all you have to do is like, subscribe and share as much as you can, so that many, many more students like you can get benefited by it. And this is it. We'll be dealing in NCERT as well as school level, means we'll be covering school level examinations as well as the Olympiad level, right? I'll be making you do questions which have already appeared in the last year papers or last examinations. Then we'll be covering 6th to 10th school level examinations as well as NTSC, PRMO, NSE, JS. So please don't waste time. If you want any study material related to the topic, then you can join us on our Instagram channel, and all you have to do is download the app and you can search for the relevant classes here. That is for if you are in class 6, then it has to be TTB 06, 7, 8, 9 and 10 according to your class. TTB is for talking textbooks, of course. So let's start with the chapter, but before that I would want you to do the cardinal promise, and this is a promise that you'll be doing to yourself, that you'll be attending whole of my lecture, and you'll make proper notes of everything, you'll revise everything that whatever that I'll teach you, and so that you can become a smart student and pass your exams with very good marks, right? So let's start with we'll be doing certain questions of number system, practice questions karenge hum log aaj jo already exams mein aa chuke hain. So let's start with question number 1. What does question number 1 says? So question number 1 is, what is the additive identity? What is the additive identity? What is the additive identity element or additive identity element in the set of whole numbers? तो बेटा अपने को बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है कि क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, right? क्वेश्चन में वो क्या बोल रहा है, कौन से वर्ड्स यूज़ कर रहा है, हमें उन वर्ड्स को ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. सो लेट्स स्टार्ट विद दिस. दैट इज़ 0, ऑप्शन ए इज़ 0, बी इज़ 1, सी इज़ -1 एंड डी इज़ 2. सो व्हाई एम आई गिविंग यू ऑप्शंस इज इन स्कूल एग्जाम्स, बेसिकली व्हेन क्वेश्चंस कम यू हैव टू राइट होल ऑफ द प्रोसीजर, स्टेप बाय स्टेप आपको सारा प्रोसीजर लिखना होता है. वेर एज इट इज़ नॉट सो इन द ओलंपियाड एग्जाम्स. ओलंपियाड एग्जाम्स में क्या रहता है, आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, चार ऑप्शन दिए हुए होते हैं, यू जस्ट हैव टू टेक द करेक्ट आंसर. सो बिकॉज वी आर डूइंग ओलंपियाड क्वेश्चन, ओलंपियाड लेवल क्वेश्चन, सो आई हैव गिवन यू 4 ऑप्शंस एंड यू हैव टू फाइंड द करेक्ट आंसर हियर. अब वो क्या बोलता है, व्हाट इज़ द एडिटिव आइडेंटिटी एलिमेंट इन द सेट ऑफ होल नंबर्स. मतलब होल नंबर्स, सबसे पहले तो होल नंबर्स क्या होते हैं, विच स्टार्ट फ्रॉम 0. ध्यान दो कि इट इज़ आस्किंग फॉर होल नंबर्स, सो होल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम 0, राइट? 0 से 1, 2, 3, 4 ऑल पॉजिटिव नंबर्स, राइट? सो अब होल नंबर्स में एडिटिव आइडेंटिटी पूछता है, वो सेकेंड चीज़. अब एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, let's say if a number is given, then what number should I add to that given number so that its identity is retained? Identity retain करने का क्या मतलब है कि कोई भी number की identity, अब number की identity क्या है, उसका numerical value, right? तो वो retain रह जाए, मतलब वो वैसा ही रह जाए, उसमें कोई changes ना हो, so that is known as additive identity. तो अगर कोई भी number given है उसमें मैं ऐसा number क्या add करूँगी? So let's see, अगर मैं एग्जाम्पल लेती हूँ, लेट्स से आई टेक अ नंबर एज 4. लेट्स से मैंने 4 एक नंबर लिया, अब इसके अंदर मैं क्या ऐड करूँगी कि मुझे दोबारा से 4 ही मिल जाए? सो दैट इज़ ऑफ कोर्स 0,
राइट, जीरो ऐड करूंगी तो मुझे दोबारा से फोर मिल जाएगा. सो जीरो इज दैट एडिटिव आइडेंटिटी इन द होल नंबर्स. सो इस अकॉर्डिंग ऑप्शन कौन सा सही हो गया? ए ऑप्शन वुड बी माई करेक्ट आंसर है. आई होप यू हैव अंडरस्टूड. ठीक है, देख लो, छाप लो इस क्वेश्चन को, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं. लेट अस डू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. क्वेश्चन नंबर टू. व्हाट डज क्वेश्चन नंबर टू से इज एम एंड एन आर टू को प्राइम्स. एम एंड एन आर टू को प्राइम्स. अब ध्यान देना, को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए कि को प्राइम्स क्या होते हैं. आर टू को प्राइम्स. विच ऑफ द फॉलोइंग इज आर ट्रू. विच ऑफ द फॉलोइंग इज आर ट्रू. अब मैंने इज और आर क्यों लगाया है? इज और आर का मतलब ए आर LCM of M N is equals to M into N. मतलब कोई भी मैंने दो नंबर लिए उनका अगर LCM मैं लेती हूँ तो वो M into N आना चाहिए. B option is HCF M comma N gives me what? 1. Right. C option is both A and B. And D option is neither A nor B. मतलब इन दोनों में से. अब वो क्या बोल रहा है? सेकेंड ऑप्शन क्या बोलता है? फर्स्ट मैंने समझा दिया. सेकेंड इज एच सी एफ एम एन इज एच सी एफ ऑफ एम एन इज 1. देन सी ऑप्शन इज बोथ ए एंड बी, मतलब ए और बी दोनों होने चाहिए. और डी ऑप्शन में नीदर ए नॉर बी, मतलब ए या बी दोनों में से ही सही नहीं है कोई भी. तो अब आप इस क्वेश्चन को करो, एक बार करके देखो कि किस तरह से आएगा. सो इस तरह के क्वेश्चन आप एक एग्जांपल लेकर के देख सकते हैं. अब लेट्स से अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ, अगर मैंने एग्जांपल लिया से 4 and 3 का. ठीक है, एग्जांपल लिया मैंने 4 and 3 का, मतलब मेरे एम और एन क्या है? 4 and 3. सबसे पहले तो ये कि कोप्राइम नंबर्स होते क्या हैं. कोप्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जिनके बीच में क्या होता है, एच सी एफ जो है वो 1 होता है, कोई कॉमन फैक्टर नहीं होता. दोज आर नोन एज वॉट? कोप्राइम नंबर्स. तो ऐसे कोप्राइम नंबर्स मैंने लिए 4 and 3. ठीक है, जिनका एच सी एफ क्या है? 1 है, कुछ कॉमन नहीं है इसके अंदर. सो अभी इनका एल सी एम, अगर मुझे एल सी एम निकालना है, एल सी एम ऑफ 4 and 3, एल सी एम ऑफ 4 and 3 अगर मैं निकालूंगी तो मुझे क्या मिलेगा? डेफिनेटली 4 into 3 विच इज़ वॉट? 12. मतलब अगर मुझे 4 और 3 का एल सी एम निकालना है तो मुझे उन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी मुझे एल सी एम मिलेगा. और उन दोनों का एच सी एफ क्या होगा? 1 ही होगा. क्यों? क्योंकि मैंने लिए ही को प्राइम नंबर्स हैं जो क्या होते हैं, उनका बेसिक डेफिनेशन ही वही है. सो मेरा फर्स्ट जो लाइन है, फर्स्ट जो ऑप्शन है वो तो करेक्ट हुआ. और सेकेंड ऑप्शन एच सी एफ ऑफ 4 and 3 इज ऑल्सो 1. सो दोनों ऑप्शन, मतलब ए और बी दोनों ऑप्शन मेरे करेक्ट हैं. इस अकॉर्डिंग सी ऑप्शन सही हुआ, बोथ ए एंड बी. सी ऑप्शन करेक्ट हो गया कि दोनों सही हैं इसके अंदर. राइट, दिस इज हाउ यू अटेम्प्ट दीज क्वेश्चंस. नेक्स्ट क्वेश्चन करें ओपन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है. सो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोलता है? इफ A is equals to -1, 2, 0, 0, 9 and B is equals to -1, 2, 0, 1, 0, then find the value of AB का मतलब A into B का value निकालना है आपको. अब इसके अंदर ऑप्शन में दे देती हूँ. ऑप्शन इज 1, -1, 2, 0, 0, 9, then D is 2, 0, 1, 0. ठीक है,
अब करो इस क्वेश्चन को, वो बता रहा है ए क्या है, ए क्या दे रखा है इसके अंदर, -1 to the power -1 to the power 2009 एंड बी इज गिवन एज -1 to the power 2010, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ ए बी, ए बी का वैल्यू आपको फाइंड करना है। ए बी का वैल्यू आप कैसे फाइंड करोगे इसके अंदर, सी यहाँ पे क्या दे रखा है मुझे, ए का सबसे पहले ए का वैल्यू अपन सॉल्व करते हैं इसको, ए का वैल्यू कितना दे रखा है, -1 to the power 2009। अब 2009 का क्या मतलब हुआ, दिस इज ऑड टाइम्स मल्टीप्लाइंग एन इंटीजर ऑड टाइम्स, मतलब एक नेगेटिव नंबर को अगर आप ऑड टाइम्स मल्टीप्लाई करते हो, एक नेगेटिव इंटीजर को अगर आप ऑड टाइम्स मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर क्या आता है, नेगेटिव ही आता है। एक एग्जांपल लेकर के देखते हैं, लेट्स से मुझे -1 को मल्टीप्लाई करना है 3 times, ऑड है 2009, तो मैंने 3 ले लिया ऑड नंबर ऑफ टाइम्स, तो व्हाट एम आई गोइंग टू डू, -1 into -1 into -1, तो मुझको आंसर क्या मिला, -1 ही, राइट, -(-), +(+), -(-). सो आई गेट हियर -1। सिमिलरली तो मुझे यहाँ क्या मिलेगा, a = -1 to 2009। सो व्हाट एम आई गोइंग टू गेट, अब -1 को आप कितनी बारी मल्टीप्लाई कर लो, मतलब सॉरी 1 को कितनी बारी मल्टीप्लाई करोगे, 1 ही आएगा, राइट right? तो इसमें क्या है, दिस इज व्हाट, 1 into 1 into 1 मींस -1 into -1 into -1 आया, ऑड टाइम्स है तो, सो ये कितना हो गया -1। ए का वैल्यू कितना हो गया -1। अब दिस इज बी इज इक्वल्स टू -1 to the power 2010, मतलब ये क्या है, इवन है। अब कोई भी नेगेटिव इंटीजर इवन नंबर ऑफ टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है तो आंसर क्या आता है, पॉजिटिव, राइट, पॉजिटिव आता है। तो अब मैं क्या करूँगी, लेट्स टेक एन एग्जांपल अगेन, अब -1 को मैं 4 times मल्टीप्लाई कर रही हूँ, यानी इवन नंबर ऑफ टाइम्स मल्टीप्लाई कर रही हूँ, तो ये क्या हो गया, -1 into -1 into -1 into -1, इनका पेयर बन गया नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, इनका पेयर बना नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, तो मुझको क्या मिला, 1 एज माई आंसर। तो सिमिलरली वॉट कैन आई से दैट बी इज इक्वल्स टू -1 to the power 2010, दिस गिव्स मी वॉट, 1, दिस गिव्स मी 1। अभी देखो ये ए का वैल्यू, ये बी का वैल्यू, तो अब मुझे क्या करना है, ए बी का वैल्यू निकालना है, मतलब -1 और 1 का वैल्यू निकालना है, तो -1 into 1 कितना होता है, -1, तो मेरा आंसर कितना आया, -1 आया। सो माई करेक्ट आंसर हियर इज, करेक्ट आंसर क्या होगा, -1 का है, बी, बी ऑप्शन मेरा एकदम से करेक्ट हो गया। दिस इज हाउ वी सॉल्व दीज क्वेश्चंस, राइट, थोड़ा सा दिमाग ऐसे लगाना पड़ेगा हमें, राइट, समझ में आ गया, नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेज व्हाट, नेक्स्ट क्वेश्चन सेज समथिंग, समथिंग सेज दैट, क्या बोलता है ये, नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है अपना, ओके, सो रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर, रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर, रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ ट्रू, विच ऑफ द फॉलोइंग, विच ऑफ द फॉलोइंग is r true, मतलब इनमें से एक ऑप्शन या एक से ज्यादा ऑप्शन कौन कौन से सही हैं। तो अपन पहले तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या दे रखा है, x is a perfect square, next बी ऑप्शन क्या बोलता है, वो बी ऑप्शन बोलता है x square is a perfect square, then c option क्या बोलता है, neither a nor b, मतलब दोनों में से एक भी नहीं, और d says both a and b, both
ए एंड बी। करो इस क्वेश्चन को, करो फटाफट से इस क्वेश्चन को। देखो अब इसके अंदर क्या होगा, इस क्वेश्चन को करते हैं अपन। रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर। अगेन मैं इसके अंदर एक एग्जांपल लेके करूंगी। लेट्स से एग्जांपल लिया अपन ने रूट एक्स, मान लो अपन ने लिया रूट 16, ठीक है। लेट्स से वी टुक रूट 16। अब रूट 16 मान लो अगर मैं ले रही हूँ इस तरह से, फैसे मैंने लिखा लेट x इज इक्वल टू 16। तो अब रूट 16 जो है वो क्या है, वो एक परफेक्ट स्क्वायर है। रूट 16 जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर है, ऑफ कोर्स है। रूट 16 इज अ परफेक्ट स्क्वायर, राइट, परफेक्ट स्क्वायर। देन दिस आस्क्स दैट x, अच्छा अपन ने ये x गलत बना दिया, अपने को इस तरह से बनाने चाहिए थे इसको, x एंड x स्क्वायर, राइट। यही ऑप्शन में यही दे रखा है, यस यही दे रखा है। सो अब x इज अ परफेक्ट स्क्वायर, तो 16 जब मैंने लिया है तो 16 तो परफेक्ट स्क्वायर है ही, राइट। नेक्स्ट इट सेज x स्क्वायर इज अ परफेक्ट स्क्वायर। अब रूट 16 बेसिकली होता क्या है, रूट 16 इज इक्वल टू 4। रूट 16 क्या होता है, 4 होता है, 4 जा 16 हो जाएगा। तो ये क्या हुआ, दिस बिकम्स अ परफेक्ट स्क्वायर, ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया। नेक्स्ट इट सेज x इज अ परफेक्ट स्क्वायर, वो तो है ही सही, x 16 है तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर हुआ ही सही, राइट, ये एक परफेक्ट स्क्वायर हुआ ही सही, 16 तो है ही परफेक्ट स्क्वायर। नेक्स्ट इट सेज x स्क्वायर इज अ परफेक्ट स्क्वायर, तो भाई किसी का भी अगर आप स्क्वायर कर रहे हो तो वो तो परफेक्ट स्क्वायर बनेगा ही। मतलब अगर मैं 16 का स्क्वायर कर रही हूँ तो वो तो परफेक्ट स्क्वायर होगा ही सही, परफेक्ट स्क्वायर वो बनेगा ही सही, राइट। तो अब इसके अंदर क्या हो गया, यानी कि मेरे ऑप्शन ए और बी दोनों सही हो गए, दोनों ऑप्शन सही हो गए। तो इसका मतलब बोथ ए एंड बी आर करेक्ट है, बोथ ए एंड बी आर करेक्ट है। सो डी ऑप्शन इज माय करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर व्हाट, फिफ्थ, राइट, फिफ्थ क्वेश्चन है। चलो फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं अपन। ओके, दिस सेज क्यूब रूट ऑफ 125 अपॉन 216, 216 इज इक्वल टू, सॉरी नॉट इक्वल टू, माइनस रूट ऑफ 25 अपॉन 36, दिस गिव्स अस व्हाट। अब ऑप्शन देती हूँ मैं, ऑप्शन इज ए, ऑप्शन इज 5/6, देन बी ऑप्शन इज 1/6, देन सी ऑप्शन इज 0 एंड डी ऑप्शन इज 1, डी ऑप्शन इज 1। करो इस क्वेश्चन को, क्या होगा इसका सोल्यूशन। देखो क्यूब रूट है, अब इसका क्यूब रूट मुझे निकालना है। तो अब 125 का क्यूब रूट क्या होता है, या मैं इसे इस तरह से लिख सकती हूँ, दिस इज रिटन एज 125 अपॉन 216 माइनस 25 अपॉन 36। तो अब मैं इसे किस तरह से लिख सकती हूँ, आई कैन राइट इट लाइक दिस, क्यूब ऑफ 125, क्यूब रूट ऑफ 125 अपॉन क्यूब रूट ऑफ 216। सिमिलरली आई कैन राइट दिस ऑल्सो, इसे भी मैं अलग अलग करके लिख सकती हूँ, फ्रैक्शन में आई कैन राइट इट डिफरेंटली, मतलब अलग अलग करके मैं इसे लिख सकती हूँ, फ्रैक्शन वाला हमें पता ही है। दिस इज अ प्रॉपर्टी रूट 25 अपॉन रूट 36, अलग अलग हो गए। अब मैं इसको, अब इसका क्यूब रूट निकालूंगी तो कितना होता है, 5 होता है, 216 किसका क्यूब रूट होता है, 6 का होता है, माइनस रूट 25,
इज व्हाट 5 एंड रूट ऑफ 36 इज 6. अब ये क्या है 5/6 - 5/6 इज व्हाट 0. 5/6 - 5/6 इज 0. सो सी ऑप्शन वुड बी माय करेक्ट आंसर है. सी ऑप्शन मेरा करेक्ट हो गया. हैव वी अंडरस्टूड दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ स्क्वायर एंड क्यूब. नंबर सिस्टम के अंदर ही आता है. समझ गए किस तरह करना है बेटा. नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन. चलो लेट्स डू नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 6 आई गेस 6 इट इज राइट. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. यस 6. The HCF of two numbers is six, and the product of the two numbers is and the product of the two numbers is 360. ठीक है. प्रोडक्ट दिया हुआ है 360 ऑफ टू नंबर 360. फाइंड द एलसीएम ऑफ द नंबर. फाइंड द एलसीएम ऑफ द नंबर. नंबर का सॉरी एलसीएम जो है दोनों नंबर्स का जो एलसीएम है वो हमें फाइंड करना है. इसके ऑप्शन दे रखे हैं क्या क्या. दैट इज 60. देन बी ऑप्शन इज 30. Then C option is 12 and D option is 6. D option is 6. करो इस question को. ये एक formula से होगा. I hope आपको वो याद है. वो formula याद है आपको. अगर आप लोगों को formula याद है तो ये question हो जाएगा. Otherwise तो नहीं होगा फिर. देखो सॉल्यूशन करते हैं अपन. सबसे पहले तो जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है HCF LCM का. प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल्स टू HCF देयर HCF इनटू देयर LCM. मतलब दो नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन प्रोडक्ट विल बी इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ देयर ओन LCM एंड HCF राइट. दिस इज द फॉर्मूला विच आई होप कि आप सबको याद है. और नहीं है तो यहाँ से अब याद कर लेना. ओके अब इसके अकॉर्डिंग ओपन करते हैं. अब वो बोल रहा है द एच सी एफ ऑफ टू नंबर्स इज 6. एच सी एफ मुझे दिया हुआ है 6 एंड द प्रोडक्ट ऑफ द टू नंबर्स इज 360. प्रोडक्ट दिया हुआ है 360. अब वो बोलता है फाइंड द एल सी एम. सो लेट इट बी एक्स. आई टेक इट एज एक्स. अब मैं क्या करूँगी यहाँ मल्टीप्लीकेशन में. इधर आएगा तो क्या हो जाएगा डिविजन हो जाएगा. सो दिस बिकम्स वॉट x equals to कितना हो जाएगा 360 upon 6 which is what 60. 6 6 is 36 and 0 तो कितना हो गया 60. मतलब करेक्ट आंसर कौन सा हो गया ऑप्शन नंबर ए. ऑप्शन नंबर ए जो है वो एकदम सही हो गया. इसके अंदर आया समझ में कैसा करना है इसको देख लो याद कर लो जो फॉर्मूला है उसे भी. नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन. क्वेश्चन नंबर 7. सातवां क्वेश्चन करते हैं अपन. क्वेश्चन सेवन क्या कहता है कि इफ एम एंड एन आर टू नेचुरल नंबर्स. इफ एम एंड एन आर टू नेचुरल नंबर्स आर टू नेचुरल numbers are two natural numbers then आपको बताना है कि LCM of MN upon HCF of MN is what. अब मैं ऑप्शन दे रही हूँ. a natural number A natural number, this should be a natural number. Next, B option, a rational number which is not necessarily an integer. A rational number which is not
necessarily an integer. ठीक है, सी ऑप्शन क्या हो गया? सी ऑप्शन बताती हूँ मैं अभी. हाँ, सी ऑप्शन इज हियर अ रियल नंबर विच इज नॉट नेसेसरली एन इंटीजर विच इज नॉट नेसेसरली नेसेसरली हाँ सरली एन इंटीजर एन इंटीजर एंड डी ऑप्शन. डी ऑप्शन क्या है? एन इरेशनल नंबर. एंड इरेशनल नंबर करो इस क्वेश्चन को. क्या आंसर आएगा बताओ मुझे फिर करके. इसका आंसर क्या होगा बेटा? इट हैज टू बी एन इंटीजर. मतलब इट हैज टू बी एन इंटीजर. सो नॉट नेसेसरली एन इंटीजर तो अपना होगा ही नहीं. इरेशनल नंबर तो वो वैसे भी नहीं हो सकता. सो इट हैज टू बी एन इंटीजर तो अपना ऑप्शन क्या होगा? अ रैशनल नंबर सॉरी अ नेचुरल नंबर. करेक्ट, इसका ऑप्शन क्या होगा? अ नेचुरल नंबर. इसके अंदर नॉट नेसेसरली एन इंटीजर नहीं हो सकता. इंटीजर तो वो होगा ही सही. इसलिए बी और सी ऑप्शन तो वैसे गलत हो गए. राइट, सी डी ऑप्शन क्यों गलत हो गया? क्योंकि इरेशनल तो वो होगा ही नहीं ऑफकोर्स. सो इट विल बी अ नेचुरल नंबर. सो आर ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट आंसर हियर. नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन. नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं विच इज क्वेश्चन नंबर एट. आठवां क्वेश्चन ये रहा आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, मतलब आपकी मोबाइल स्क्रीन पर. सो द क्वेश्चन सेज X is the smallest four digit number. X is the smallest four digit number. X is the smallest four digit number formed by all the digits. Formed by all the digits. Formed by all the digits. Find x. X को find करिए. A option देता है मुझे 1, 2, 3. B option देता है मुझे 1, 0, 2, 3. C option मिलता है मुझे 1000. और D option कहता है 1, 0, 2. So अब इसके अंदर सही answer क्या होगा? इसके अंदर सही answer क्या होगा बताओ फटाफट से. वो बोलता है x इज़ द स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर, मतलब छोटा सबसे स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाना है मुझे. फॉर्म बाय ऑल द डिजिट्स, मतलब सारे डिजिट्स देते हैं वो. अब मैंने डिजिट्स दिए ही नहीं, सॉरी, आई एम सो सॉरी. द डिजिट्स आर फॉर्म बाय द डिजिट्स. डिजिट्स तो मैंने दिए ही नहीं, कोई बात नहीं. कंप्यूटर स्क्रीन पे दोबारा से आप देखिए, आपको दिख जाएंगे. फॉर्म बाय डिजिट्स 0, 1, 2 एंड 3. नाउ फाइंड x. अभी आपको x को फाइंड करना है. 0, 1, 2, 3. हाँ, ये हो गए. अब फाइंड करिए x को. x क्या हो सकता है? अपने को क्या करना है? ऑल डिजिट्स बोल रहा है, सिंपल सी बात है. सारे डिजिट यूज करने हैं तो 0, 1, 2, 3 लगा नहीं सकती मैं, क्योंकि वो तो फिर 3 डिजिट हो जाएगा. सो 1 सबसे स्मॉलेस्ट है. और हम कंपेयर करना भी हमेशा लेफ्ट साइड लेफ्ट मोस्ट साइड से ही स्टार्ट करते हैं. तो उसी में सबसे छोटा नंबर क्या होगा? 1 होगा. उसके बाद आ जाएगा 0. तो क्या हो जाएगा? 1, 0, 2, 3. तो ये बहुत ही आसान सा उत्तर है. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी. बी ऑप्शन जो है वो एकदम एकदम करेक्ट हो गया इसके अंदर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन खा रहे हैं अब अपन. शैल वी डू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ? ओके, मेरे मन ने कहा कि हाँ करना चाहिए.
एक सेकेंड, अपना एक आंसर था 7, दिस इज क्वेश्चन नंबर 8, दिस इज क्वेश्चन नंबर 8, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे अब हम, विच इज व्हाट, फाइंड द लीस्ट नेचुरल नंबर which when divided by 6, 9, 12 and 18. All right, चलता नहीं है. 6, 9, 12 and 18 leaves no remainder. ऐसा नेचुरल नंबर आपको फाइंड करना है लीस्ट 6, 9, 12 and 18 से जो डिवाइड कर दे एंड इट डज नॉट रिमेन एंड इट डज नॉट गिव्स एनी रिमाइंडर. सो ऑप्शंस आर 36, 72, 12 and 18. ठीक है, करो इसको. लीस्ट नंबर हम कैसे फाइंड करेंगे? हाउ आर वी गोइंग टू फाइंड द लीस्ट नंबर हियर? देखो वो क्या बोल रहा है, फाइंड द लीस्ट नेचुरल नंबर विच व्हेन डिवाइडेड बाय दिस, मतलब इन सब नंबर्स में से अगर वो नेचुरल नंबर डिवाइड हो जाता है तो वो कोई भी रिमाइंडर, मतलब कम्प्लीटली डिविजिबल है, कोई रिमाइंडर नहीं बच रहा है. तो ऐसा नंबर हम कब निकाल पाते हैं? जब हम इन सब का क्या करेंगे, एलसीएम निकाल देंगे. सो इन सब का एलसीएम क्या होगा? एलसीएम ऑफ सॉल्यूशन इज व्हाट? वेरी सिंपल, एलसीएम ऑफ डायरेक्ट लिख दूं मैं, एलसीएम ऑफ 6, 9, 12 and 18 इज व्हाट? 36. 36 होता है इन सब का एलसीएम, लीस्ट कॉमन मल्टीपल इज 36. तो वही वो नंबर है, दैट इज द लीस्ट नंबर, जो डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, रिमाइंडर जीरो हो जाएगा. सो ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट हो गया इसके अंदर. नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन, छाप लो इसको, करें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का ही कहता है, क्वेश्चन 10 क्या कहता है? इफ आर क्यूब इज इक्वल टू 1728, देन फाइंड आर. मतलब आर क्यूब अगर 1728 है तो मुझे आर फाइंड करना है. सिंपल सी बात है, क्या करना है आपको, क्यूब रूट फाइंड करना है 1728 का. सो 12, then B option is 14, 16 and 18. तो क्यूब रूट बेसिकली फाइंड करना है तो बहुत ही आसान है, क्यूब रूट फाइंड करना. तो 1728 का फटाफट क्यूब रूट फाइंड करो, क्या आता है बताओ मुझे. क्या है अब इसका सोल्यूशन क्या होगा? सोल्यूशन इज आर क्यूब इक्वल्स टू 1728. तो मैं बेसिकली क्या करूँगी, आर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, क्यूब रूट ऑफ 1728. यहाँ पे अगर क्यूब ऊपर पावर में है तो राइट साइड जा करके क्या हो जाएगा, 1/3 हो जाएगा, राइट? इक्वल टू के उस साइड गया तो 1/3 हो गया, विच इज वॉट, बेसिकली क्यूब रूट ऑफ 1728. सो दैट इज वॉट, 12 का क्यूब रूट होता है ये, राइट? करके देखो 144 and 2 तो आ गया, 8 तो लास्ट में वैसे भी आ गया, राइट? सो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, ऑप्शन ए इज आर करेक्ट आंसर है. नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अपन, क्वेश्चन नंबर 11. क्वेश्चन 11, लेट्स डू इट.
क्वेश्चन 11 का ही कहता है दैट इफ टू नंबर्स आर इक्वल, इफ टू नंबर्स आर इक्वल, इफ टू नंबर्स आर इक्वल देन, अगर दो नंबर इक्वल हैं तो ए ऑप्शन सेज देयर एलसीएम इज इक्वल टू देयर एचसीएफ, देयर एलसीएम इज इक्वल टू देयर एचसीएफ फर्स्ट ऑप्शन. बी का ही कहता है देयर एलसीएम इज लेस देन देयर एचसीएफ, देयर एलसीएम इज लेस देन देयर एचसीएफ राइट. थर्ड ऑप्शन क्या कहता है देयर एलसीएम इज इक्वल टू देयर एलसीएम इज इक्वल टू टू टाइम्स देयर एचसीएफ राइट. एंड डी ऑप्शन कहता है देयर एलसीएम इज नॉट इक्वल टू देयर एचसीएफ, देयर एलसीएम इज नॉट इक्वल टू देयर एचसीएफ. हा लिख दिया मैंने पूरा. चलो अब बताओ क्या बोलता है वो. इफ टू नंबर्स आर इक्वल मतलब दो नंबर अगर इक्वल हैं तो क्या उनका एलसीएम और एचसीएफ बराबर होगा, या एलसीएम कम होगा एचसीएफ से, या एचसीएफ इज इक्वल टू टू टाइम्स देयर एचसीएफ, और देयर एलसीएम इज नॉट इक्वल टू देयर एचसीएफ. तो इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर कौन सा है वो हमें चुनना है. तो अब आप बताइए, आपके सामने चार ऑप्शन मैंने रख दिए हैं, अब आपको एक आंसर बताना है इसके अंदर से. तो सही क्या होगा अब अपन सॉल्यूशन देखते हैं, अपन लाइक करते हैं, अपन एग्जांपल लेके देखते हैं. लेट्स से मेरे दो जो नंबर्स हैं इक्वल नंबर्स बी, लेट टू इक्वल नंबर्स बी फोर फोर, और आई कैन राइट इट एज I'll write it as 4 and 4. ठीक है, मैंने इसको लिख दिया 4 and 4. दो नंबर मैंने ले लिए, मतलब एक ही नंबर लेना था, इक्वल नंबर लेना था, तो मैंने कौन सा लिया 4 and 4. राइट, अभी उसका मैं LCM निकाल करके देखती हूँ. राइट, तो LCM ऑफ 4 and 4 का ही होगा 4 होगा. सिंपल, LCM ऑफ 4 and 4 वुड बी 4, और HCF ऑफ 4 and 4 क्या होगा, वो भी होगा 4. वो भी होगा 4, राइट. करके देख लो एलसीएम क्या है, 4 एंड 4 का एलसीएम क्या होगा, 4 होगा, राइट. और एचसीएफ कितना होगा, वो भी 4 होगा, राइट. तो अब इससे मुझे क्या पता लगता है, बताओ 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 बताओ, कि ए ऑप्शन जो है वो एकदम क्या है, सही है. दैट इज देयर एलसीएम इज इक्वल टू देयर एचसीएफ. ठीक, समझ लगा है. नेक्स्ट क्वेश्चन करें अपन. आज की तारीख का ये लास्ट क्वेश्चन है जो अपन करते हैं. सो लेट्स डू दिस. करें चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. लास्ट क्वेश्चन है ये आज का. ओके, सो क्वेश्चन 12 सेज एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर. एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर. X is a perfect square. Which of the following is necessarily being true? Is necessarily being true. इनमें से क्या सही उत्तर है बताएं. एक्स स्क्वायर इज अ परफेक्ट स्क्वायर. एक्स स्क्वायर इज अ परफेक्ट स्क्वायर.
नेक्स्ट ऑप्शन है रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर. रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर. देन बोथ ए एंड बी, बोथ ए एंड बी, नीदर ए, नीदर ए नॉर बी, नीदर ए नॉर बी, राइट. करो अब इस क्वेश्चन को. बताओ इसका सही आंसर क्या होगा. x इज अ परफेक्ट स्क्वायर, x परफेक्ट स्क्वायर दे रखा है और पता करना है अब कि x स्क्वायर परफेक्ट स्क्वायर होगा या नहीं. देन रूट एक्स परफेक्ट स्क्वायर होगा या नहीं. राइट, नेसेसरली इट हैज टू बी ट्रू, नेसेसरली इट हैज टू बी ट्रू. सो लेट्स डू दिस सॉल्यूशन. देखते हैं अपन क्या हो रहा है यार. चलो सॉल्यूशन देखते हैं अपन. लेट्स से मैंने x लिया 4, ठीक है. लेट x, बड़ा वाला x है ये, अपन भी बड़ा वाला ही लेंगे. लेट x इज इक्वल्स टू 4. x मैंने ले लिया 4. अब पहला ऑप्शन बोलता है एक्स स्क्वायर इज अ परफेक्ट स्क्वायर, मतलब एक्स स्क्वायर जो है वो परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए. अब एक्स स्क्वायर का क्या मतलब हुआ कि 4 स्क्वायर. 4 स्क्वायर क्या है, 16 है. तो 16 डेफिनेटली क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है. डेफिनेटली इट इज अ परफेक्ट स्क्वायर, राइट. सो मेरा ए ऑप्शन तो एकदम करेक्ट हो गया, ए ऑप्शन मेरा सही हो गया इसके अंदर. अब नेक्स्ट बोलता है रूट एक्स इज अ परफेक्ट स्क्वायर. रूट एक्स मतलब रूट फोर. रूट फोर कितना है, 2. इज 2 अ परफेक्ट स्क्वायर. 2 क्या परफेक्ट स्क्वायर होता है, नो, 2 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. 2 इज व्हाट, 2 इज अ प्राइम नंबर, बट 2 इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. 2 परफेक्ट स्क्वायर नहीं है. सो दिस इज नॉट नेसेसरली ट्रू, राइट. सो दिस इज नॉट नेसेसरली ट्रू, बट ए ऑप्शन इज करेक्ट, राइट. अगर आप किसी भी नंबर का स्क्वायर कर रहे हो बेटा, किसी भी नंबर को अगर उसी से ही मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो वो जो प्रोडक्ट आएगा वो प्रोडक्ट तो हमेशा एक परफेक्ट स्क्वायर होगा ही, राइट. बट ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ये एक परफेक्ट स्क्वायर हो ही, राइट. अगर मैं रूट 2 लेती हूँ तो क्या ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, या मैं रूट 5 लेती हूँ तो क्या ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, राइट. सो इसी तरह रूट 4 दैट इज इक्वल टू 2 इज ऑल्सो नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. सो करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर ए. ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पे करेक्ट हो गया. सो आई होप दैट वी हैव अंडरस्टूड क्या क्या क्वेश्चंस मैंने कराए आज. आपको ये सब समझ में आ गए होंगे अच्छे से. एंड इफ यू हैव एनी क्वेरी रिलेटेड टू ऑल दीज क्वेश्चंस और एनीथिंग रिलेटेड टू इट, देन यू कैन कमेंट इन द कमेंट बॉक्स बिलो. ऑल्सो यू कैन टेलीग्राम इट टू अस एंड आई विल रिप्लाई यू देम. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो. कीप लाइकिंग, कीप सब्सक्राइबिंग एंड कीप शेयरिंग एंड रिमेंबर टू हिट द बेल आइकन सो दैट यू रिमेन नोटिफाइड फॉर ऑल आर अपकमिंग ऑसम वीडियोज. थैंक यू सो मच.